खांसी की सिरप समझकर कीटनाशक पी गई विवाहिता। धौलपुर जिले के मनिया थाना क्षेत्र के गांव कैलाशपुरा में बीती रात 27 वर्षीय विवाहिता ने खांसी की सिरप समझकर कीटनाशक पी लिया, जिसके बाद उसे उल्टियां होने लगी और अस्पताल में दम तोड़ दिया। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने डेड बॉडी को कब्जे में लेकर विवाहिता के पियर पक्ष को अवगत कराया। इसके बाद परिजनों की मौजूदगी में पोस्टमार्टम कराकर शव को सुपुर्द कर दिया है। थाना प्रभारी लाखन सिंह ने बताया कि 27 वर्षीय विवाहिता इंदिरा पत्नी हरेंद्र नाई ने खांसी की सिरप समझकर घर में रखी कीटनाशक दवा का सेवन कर लिया था। कीटनाशक दवा का सेवन करने के कुछ मिनट बाद ही विवाहिता की तबीयत बिगड़ने लगी। खून की उल्टियां होने पर परिजनों ने आनन फानन में जिला अस्पताल पहुंचाया, लेकिन जिला अस्पताल में चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। 5 वर्ष पूर्व विवाहिता की शादी हुई थी। इधर विवाहिता के मायके पक्ष के लोगों ने अभी तक पुलिस को कोई तहरीर नहीं दी है। घटना को लेकर पुलिस ने मर्ग दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। आज दिनांक को एक रिपोर्ट प्राप्त हुई थी जिसमें एक महिला इंदिरा देवी वाइफ ऑफ हरेंद्र सिंह नाई, जिसकी कोई जहरीला पदार्थ खाने से मृत्यु हो गई थी, जिसे का पोस्टमार्टम की कार्रवाई और पंचनामा की कार्रवाई एसडीएम साहब द्वारा करवाई जा रही है और आगे जांच जारी है।